तिब्ब कदीम व जदीद चैनल में कानून तिब्ब को हमेशा आसान और मुख्तसर अल्फाज में बयान किया जाता है। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे हिचकी पर। तो हिचकी जो है ये अचानक ही मुंह से एक आवाज़ पैदा होती है और मिद्दा से उठती हुई मालूम होती है। ये मिद्दा में अचानक हरकत की वजह से होती है और वो उस हरकत का जो सबब होता है ये मिद्दा के उज़लात और हजाबे मिद्दा में तशन्नुज से पैदा होती है। और ये तशन्नुज जो है वो उज़लाती सोजश से, यानी उज़लात में सोजश की वजह से जो है तशन्नुज का मामला बनता है। यानी जब उज़लाती तहरीक में सोजश होगी तो मैदे के हजाब मैदा जो हैं उसमें तशन्नुज होगा और उससे ये मामला जो है वो बनता है। और ये कभी वरम और कभी ज़ख्म की सूरत इख्तियार कर लेता है। मैदा की ये हरकत दरअसल किसी तकलीफ़ को रफ़ा करना होता है, किसी तकलीफ़ से इंसान को बचाना होता है। लेकिन अगर यही शिद्दत इख्तियार कर जाए तो ये जानलेवा भी साबित हो सकती है, ख़तरनाक भी साबित हो सकती है। तो अगर किसी दोस्त को या उसके किसी आगे किसी फर्द को, किसी जानने वाले को, यानी आपको जो मेरी बात सुन रहा है या उसके किसी दोस्त को हिचकी लगती है तो फौरन आप काली मिर्च जो है उसको कूट लें। बिल्कुल मैदे की तरह बारीक नहीं करना, आटे से भी ज़रा मोटी रखना है थोड़ी सी, और उसमें शहद मिला लें बराबर मकदार में और 2-3 दफ़ा वक्फे से चटाएं। इंशाल्लाह हिचकी से आराम आ जाएगा। एलोपैथी वाले जो हैं वो इसमें आइसक्रीम खिलाते हैं तो उससे जो है वो वक्ती तौर पर सुकून आ सकता है, लेकिन वो ख़तरनाक है। इसलिए वो उज़लाती, चूँकि उज़लाती तहरीक होती है तो वो उज़लात में सुकून पैदा कर देते हैं। लेकिन असल तरीका इलाज ये है कि उज़लात में तहलील पैदा की जाए। इसलिए काली मिर्च और शहद वाला फार्मूला जो है वो बेहतरीन है। वमा अलैना इल्लल बलाग। जी दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके, और बेल आइकन यानी घंटी का बटन ज़रूर दबाएं। शुक्रिया।